डिस्क्लेमर: वीडियो में दी गई जानकारी विभिन्न स्रोत पर उपलब्ध जानकारी के आधार पर दी गई है। ज्ञानपीठस्थ चैनल इसके सच या झूठ होने का दावा नहीं करता। ज्ञानपीठस्थ चैनल आप सभी को स्वागत करता है। आपके स्क्रीन पर दिख रहे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को कृपया कर दबाएं एवं घंटी को भी दबाएं। आप जिस किसी भी राज्य में हो, आप सबसे पहले पश्चिम बंगाल राज्य के राजधानी कोलकाता में आ जाएं। गंगा सागर जाने के लिए ट्रेन, बस, टैक्सी, हेलीकॉप्टर, वेसल या लॉन्च के द्वारा जाया जा सकता है। ट्रेन के द्वारा गंगा सागर 2 रूट से जा सकते हैं। पहला काकद्वीप से, दूसरा नामखाना से। ट्रेन के द्वारा गंगा सागर काकद्वीप रूट होकर कैसे जाएंगे, इसके बारे में जानेंगे। सियालदह से काकद्वीप जाने के लिए ट्रेन पकड़ें। रेलवे टाइम टेबल देख लें आपको किस समय जाना है। सुबह सुबह यात्रा करना ठीक होगा। यदि किसी कारणवश आपको डायरेक्ट सियालदह से काकद्वीप के लिए ट्रेन न मिले तो आप सियालदह से लक्ष्मीकांतपुर से काकद्वीप जा सकते हैं। बहुत सारी ट्रेन है। सियालदह स्टेशन पहुंचकर टिकट काउंटर से काकद्वीप जाने के लिए टिकट ले लें। यात्रा का समय लगभग 2 घंटा 26 मिनट। दूरी लगभग 95 किलोमीटर। काकद्वीप स्टेशन पहुंचने के बाद स्टेशन परिसर के बाहर से टोटो व ऑटो मिल जाएगी। लॉट नंबर 8 फेरीघाट हारवुड पॉइंट जाने के लिए। यात्रा का समय लगभग 12 मिनट। दूरी लगभग 6.5 किलोमीटर। आपके स्क्रीन पर दिख रहे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को कृपया कर दबाएं एवं घंटी को भी दबाएं। लॉट नंबर 8 फेरीघाट हारवुड पॉइंट पहुंचकर टिकट काउंटर से कुचुबेरिया घाट जाने के लिए टिकट ले लें। यात्रा का समय लगभग 31 मिनट। दूरी लगभग 4.3 किलोमीटर। कुचुबेरिया घाट पहुंचकर फेरी घाट परिसर के बाहर गंगा सागर स्वागतम गेट दिखाई देगा। वहां से गंगा सागर जाने के लिए बस, टैक्सी या टेम्पू ले सकते हैं। यात्रा का समय लगभग 54 मिनट। दूरी लगभग 28 किलोमीटर। यदि कुचुबेरिया घाट से बस से गंगा सागर जाते हैं तो आपको बस स्टैंड पर ही उतरना पड़ेगा। वहां से पैदल 10 मिनट की यात्रा करनी पड़ेगी। टैक्सी, टेम्पू वाले सागरद्वीप या गंगा सागर कपिल मुनि आश्रम तक ले जाते हैं। इस स्थान पर रहने वाले के लिए विभिन्न सेवा आश्रम, विभिन्न सरकारी बंगले, पश्चिम बंगाल सरकार के युवा निवास, सागर कॉटेज हैं। ऑनलाइन बुकिंग की व्यवस्था है। मेरे अनुसार एक दिन रहने के लिए सस्ती जगह भारत सेवा आश्रम है। ऑनलाइन बुक करने की आवश्यकता नहीं है। लाइक, यदि आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें। कमेंट बॉक्स में आप अपना सुझाव टाइप करें। शेयर, अधिक से अधिक
लोगों तक पहुंचाने के लिए इसे शेयर करें। सब्सक्राइब, यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।